आज हम सुबह सुबह जल्दी उठकर चिड़ियाघर जाते हैं घूमने के लिए। चिड़ियाघर में जाकर हम अलग अलग प्रकार के हिरन देखते हैं, आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। फिर हम उसी चिड़ियाघर में पहाड़ों का नज़ारा देखने के लिए हम चले जाते हैं। वहाँ घंटों घूमने के बाद हम थक हार के चले जाते हैं पानी पीने के लिए। पानी पीने के बाद हमें थोड़ा अच्छा महसूस होने लगता है, फिर हम चलते हैं। मैंने बहुत सारे चिड़ियाघर देखे हैं, लेकिन सबसे बकवास चिड़ियाघर मुझे यह मिला। इस चिड़ियाघर में बड़े बड़े जाली लगा हुआ था, हम ठीक से जानवरों को देख भी नहीं पा रहे थे। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।